जानना चाहती थी ना कि मैं तुम तीनों की शादी क्यों नहीं करवाना चाहता था। ये हमारे पारिवारिक ज्योतिष आखिरी आस्था। सच गलत हो सकता है लेकिन इनकी भविष्यवाणी नहीं। बटुक पटेल की सुपुत्री गंगा पटेल का जीवन साथी जिस दिन इस घर के चौखट पर पहला कदम रखेगा उसी क्षण इनको दिल का दौरा पड़ेगा और उनकी मृत्यु हो जाएगी। पहला कदम? You're joking. बटुक पटेल की सुपुत्री जमुना पटेल का जीवन साथी जैसे ही इनको देखेगा उसी क्षण इनको दिल का दौरा पड़ेगा और उनकी मृत्यु हो जाएगी। देखेगा? बटुक पटेल की सुपुत्री सरस्वती पटेल का जीवन साथी जैसे ही इनको पुकारेगा उसी क्षण इनको दिल का दौरा पड़ेगा और उनकी मृत्यु हो जाएगी। पुकारेगा? नो। यस। बटुक पटेल की चौथी हो गया ना, उधर कोई नहीं। सामरू सामरू, अभी आस्था में आप ही बनाओ कि इन लड़कियों के लिए कहां से ऐसे लड़के मिलेंगे जो ये पहला बोल पहला कदम। जाने दो, भूल जाओ। मुद्दा तो मेरे जीने और मरने का ही है ना, तो मैं ही मर जाता हूँ। इन लोग की खुशी के लिए मैं ही मर जाता हूँ। एक मिनट। हाँ, पटेल तीसरा खोल, उसमें चाकू पड़ा है। गुड बाय। ये क्या कर रहे हो आप? वाह वाह, आज ये बात सिद्ध हो गई है कि प्यार के रिश्ते के सामने पिता का रिश्ता और बड़ा होता है। सही बोले आस्था जी, वैसे भी इंसान के संस्कार बड़े ही होने चाहिए। छोटा तो भीम भी है। छोटा भीम नहीं देखा? चलो जाने, चलो आस्था, मैं आपको नाश्ता खिलाता हूँ। यम्मी। अवश्य अवश्य। क्या पहला कदम रखूंगा और तुम्हारे पिताजी मर जाएंगे? क्या? यानी मैं देखूंगा और मर जाएंगे? क्या? यानी मैं बोलूंगा और वो मर जाएंगे? सर, ए भाई, छुट्टा नहीं, जाओ इधर भीख नहीं मांगना। Sunny, wait. He's the one whom I love. कल आपने मुझे बैड न्यूज नहीं गुड न्यूज दी थी पापा। इनका पहला कदम और आपको हार्ट अटैक। मैंने जिसको चाहा वो चाहकर भी कदम नहीं बढ़ सकता। आज your life, his life, both are in my life. व्हील पहना पापा जी। We are lovebirds. But why do you stare like angry birds? We are a couple. A pair. Pair. Sandy, tell Papa about yourself, your hobbies. पापा जी, मेरी फेवरेट जगह पेरिस। फेवरेट स्पोर्ट पैराग्लाइडिंग। फेवरेट चप्पल पैरागॉन। फेवरेट फ्रूट पेयर। फेवरेट पंछी पैरट। बुखार आता है तो पैरासिटामोल खा लेता हूँ। हमेशा फिल्म में पैरामाउंट की देखता हूँ। सेंटेंस में कभी बात नहीं करता हूँ मैं सिर्फ पैराग्राफ में बात करता हूँ। हर लाइन में पैर है लेकिन इसके पैर ही नहीं चलते। जी पापा, मतलब और क्या चल रहा है बेटा? और क्या चल रहा है? सब कुछ चल रहा है, सिर्फ मैं ही नहीं चल रहा। ये कैसे चलेगा? पापा आपकी धड़कनें चलेगी जब यही नहीं चलेगा, इसलिए यही चलेगा। चल
साइकिल चलाने के तेरे को यही चलाना क्या? Teddy, stop. Papa, Gracie, this is the man I love. Your son-in-law will see you and you'll get a heart attack. Isko dekho, bechara dekh nahi sakta. Go on, Teddy, meet Papa. Papa, love is blind. But in my case, the lover is blind. Papa. Teddy. पापा उधर हैं, वहां जाइए। Yes, that's Papa. हाँ पापा केम शो आई हैड अ फीलिंग कि आप मुझे देखकर मेरा निरोध करोगे आई मीन विरोध करोगे Teddy, अपने बारे में बताओ ना. Your likes, your dislikes. माई सेल्फ टेडी मेरा फेवरेट कलर ब्लैक मेरे दोस्त मुझे कानून बुलाते हैं क्योंकि कानून भी तो अंधा होता है ना पापा मैं पत्ते भी खेलता हूँ ना तो ब्लाइंड ही खेलता हूँ मैं पैदा भी आईसीयू में हुआ था मेरी बैंक भी आईसीआईसीआई है आईची शपथ पापा एक मिनट ये तेरे को कहाँ से मिला? Papa, we met on a blind date. अरे आँख खोल के देख बेटा, तेरे को दिखता नहीं कि इसको नहीं दिखता? पापा, लेकिन इसी वजह से अब मैं आपको पूरी लाइफ देख सकूंगी. देखा देखी में जो देखना था वो तूने नहीं देखा और जो तूने देखा वो देखने लायक ही नहीं है. जरा आँख मार के देखो ने. हाँ कौन से? हाँ कौन है वो? वो आ गया. देखो वो आ गया. Meet my love, Bunty. Sarah. ए, Papa, you were saying your son-in-law नहीं will नहीं मैं speak. समझ गया. जिसको तूने आई लव यू बोला वो बोल ही नहीं पाता है. मैं समझ गया. Okay. Love is cute. But In this case, the lover is mute. Oh. अपने बारे में कुछ बता My favorite song. ए, मुजरा चल रहा. एबी सीडी. मैं वो सीडी प्लेयर हूँ जिसका सिंगम खुजली जिसका स्पीकर फटा हुआ है. My sweetie, my Janu. वाह सुपर Teddy, to your सरस. इस रूट के सभी लाइनें मस्त है. नो आईफोन, नो टॉक टाइम, नो बैलेंस. Papa, come on. Don't worry. Papa, think of the coincidence. हम बहनों ने सांड की आंख मार दी. We hit the bullseye. Let's take a selfie. Come on, Teddy. अब शादी तक हम सब एक साथ रहेंगे. Yeah. Wait, wait.
Raj, I know this looks bad, but I didn't sleep with any of them. Please 2 मिनट मेरी बात तो सुनो. मैं 3 महीने से अनएम्प्लॉयड था. मेरे पास पैसे नहीं थे. मैं घर खोने वाला था. मुझे लगा मैं तुम्हें बताऊंगा, तुम्हें भी खो दूंगा. तुम मुझे ऑलरेडी खो चुके हो निक. Or should I call you Hunter? राज, मैं तुम्हें झूठ नहीं बोलना चाहता था, पर ये सच तुम्हें कैसे तुमने बताता? मुझे सच बताने की लायक ही नहीं समझा निक. गॉड, मैं 3 साल किसके साथ थी? राज प्लीज, मैं अपनी जिंदगी एक अजनबी के साथ गुजारने वाली थी. एटलीस्ट वो गलती करने से तुमने मुझे बचा लिया. राधिका प्लीज मत करो. मिस्टर निक, ये क्या है? जो मुझे बहुत पहले करना चाहिए था, फिर शायद आज मैं राधिका को खोता नहीं. मेरे घर छोड़ने से वो तुझे मिल जाएगी? पता नहीं, लेकिन अगर तू यहाँ रहा तो मैं उसे हमेशा के लिए खो दूंगा. निक, तू जानता है क्या कह रहा है तू? Damn it, I was an investment banker. I had a promising future. तेरी तरह शॉर्टकट एक्सपर्ट नहीं था. सच तो यह है कि तुझे जिताने की कोशिश में आज मैं सब कुछ हार गया. तूने मुझे तेरी तरह बना दिया चेरी. निक, तू और मैं अच्छी तरह से जानते थे कि हम जो काम कर रहे हैं वो गलत है, लेकिन हम लोग कर रहे थे. वीर कहाँ है वीर? वीर मिला तुझे? उसे साथ में लाया? वीर, वीर कहाँ है? फेस चेरी, तुझे वीर की फिक्र होती तो तू बहुत पहले समझ गया होता कि जो इंसान खुद की जिम्मेदारी लेने के काबिल नहीं है, वो एक बच्चे की क्या जिम्मेदारी लेगा. बस कर निक. थैंक गॉड उन लोगों ने वीर को तुझसे दूर कर दिया. शायद अब उसे एक अच्छी जिंदगी मिलेगी जो तू उसे नहीं दे पाता. तूने साबित कर दिया कि वीर तेरा बेटा है ही नहीं. गेट आउट. राधिका, राधिका सुबह सुबह मैं भाग नहीं सकता. राज प्लीज मेरी बात तो सुनो. प्लीज 1 सेकंड रुक जाओ. राज, राज, राधिका अवस्थी, आई लव यू. बस थक गए. अरे हमारे जमाने में लड़कियां इतनी ही जिद्दी और अड़ियल हुआ करती थी, पर हमें मनाना आता था. तुम्हें क्या लगता है कि ये रोमियो और मजनू भी तुम्हारी तरह गिड़गिड़ाते थे? वो मेल एस्कॉट्स भी तो नहीं बने थे, और अब फायदा भी नहीं है. राधिका मुझसे प्यार नहीं. अरे प्यार करती है. मैं उसे बहुत अच्छी तरह जानता हूँ. मैंने ही तो उसे पाल पोस कर इतना बिगाड़ा है. So there's hope? Of course there is hope. ये मेरी शुभकामनाएं मेरी बेटी का दिल जीतने के लिए. Thank you, sir. और ये उसका दिल तोड़ने के लिए. सॉरी, एक थप्पड़ मारना तो बाप का फर्ज बनता है, नहीं तो उसकी माँ बुरा मान जाएगी. मिस यू गायत्री. सॉरी आंटी. सॉरी अंकल बोलो. सॉरी अंकल. यस. एक रात घर के बाहर गुजारने से जिंदगी भर का प्यार नहीं मिलता है. प्यार उससे मिलता है जो जिंदगी भर घर के बाहर इंतजार करने के लिए तैयार हो. तो आप वही सोच रहे हो जो मैं सोच रहा हूँ? अगर तुम वही सोच रहे हो जो मैं सोच रहा हूँ तो तुम बहुत अक्लमंद हो. आई रियली लाइक यू. अंकल? No, no, not in the manner my daughter likes you. Don't get ambitious. Nick. और तुम तो वैसे भी मेरे लीग से बाहर हो. मुझे लगा कि तुम्हें मेरा नाम भी नहीं याद होगा. Don't be silly, Vijay. इट्स अजय. ओह, वो यहाँ तो नहीं आएगा ना? कौन? तुम्हारा एक्स बॉयफ्रेंड. निक, हाँ. तुम उस इडियट की चिंता मत करो. Okay. He's yesterday's news. तुम मेरे फ्यूचर हो डार्लिंग. And you smell wonderful. Sounds nice. So tomorrow maybe. मैं अपने आप को रोक नहीं पा रही हूँ. आजाद पंछी की तरह उड़ना चाहती हूँ. उड़ो. आसमान को छूना चाहती हूँ, छुओ. जहाँ कोई हमें नहीं रोक सकता. कोई नहीं. So take me. Yeah. Take me higher, Ajay. Yeah. Higher. Yeah. Higher. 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 Hi, Nick. अंदर चलें? अंदर? हाँ, डेट तो अभी शुरू हुई है ना? हाँ. चलो.
ठहरो राधिका, शादी से पहले मैं हमें कोई गलत कदम नहीं उठाने दूंगा। चुपचाप वहां जाके बैठो। हाँ? What the? 1 2 3। मैं अपने आप को रोक नहीं पा रही हूँ। आसमान में आजाद पंछी की तरह उड़ना चाहती हूँ। So take me higher, अजय। Higher, higher, अजय, higher। रैंस, मैं तुम्हें 3 साल से जानता हूँ। I know when you're faking it। You know what? You're right. मेरी परफॉर्मेंस बहुत खराब थी क्योंकि तुम्हारी तरह मुझे इन चीजों में एक्सपीरियंस नहीं है। मैं मदद करूँ रैज? Don't call me Rads. ये सिर्फ मैं ऐसे राज बुलाता हूँ। तेरा बहुत हो गया साले। और एक हाथ की पड़ेगी ना, तेरे नाक पाड़े से गंगा जमुना बहने लगेगा। हाँ हाँ, तेरे पास बॉडी होगा लेकिन मेरे पास जिगर है, जिगर। विजय, I think you should leave. अजय, जो भी है निकलो। बट आई बियर पिएगा? नहीं, आई एम स्ट्रिक्टली वेज। तो फिर ऑमलेट खिलाता हूँ, चल। नहीं, पर मेरी स्कूटर उधर पार्क्ड है। स्कूटर से काम नहीं चलेगा, राधिका बहुत हाई मेंटेनेंस है। Income tax was first collected in 1977. No, 1877. To finance- 1797. Thank you. To finance the war मैं मदद against करूं? Napoleon. मिड टर्म्स के बाद सालसा क्लब ले गई, फाइनल्स के बाद डिज्नी वर्ल्ड ले जाना। I need to focus, sunshine. सोच लो, मेरे पास पढ़ाई करने का फुल प्रूफ तरीका है। कोशिश भी करोगे तो भूल नहीं पाओगे। मैं तुम्हारे हर सही आंसर पर अपने कपड़ों में से एक चीज उतार दूंगी। तुम जितने सही आंसर्स दोगे, मेरे उतने कपड़े। Will you stop it, तानिया? मैं फेल नहीं, बर्बाद हो जाऊंगा। रिलैक्स, इट्स नॉट दैट इजी। हाँ, मैं बहुत मुश्किल सवाल पूछने वाली हूँ। 4 महीने से पढ़ रहा हूँ, 3-4 आइटम तो डेफिनेटली उतरेंगे। और वैसे भी ये गेम हम ग्रेजुएशन के बाद नहीं खेल सकते। फर्स्ट क्वेश्चन, इनकम टैक्स की हिस्ट्री बताओ। मुझे नहीं पता। इनकम टैक्स की हिस्ट्री बताओ। First collected in 1797 by the Dutch Republic, introduced in the UK in 1799, abolished in 1816 and reintroduced in 1842. वेरी गुड। I hope तुमने काफी लेयर्स पहने होंगे क्योंकि मैं इस वक्त फॉर्म में हूँ। डिफाइन क्रॉस इलास्टिसिटी। Cross elasticity is when the price of one good affects the demand for another good. Example, अगर कॉफी का दाम बढ़ जाए तो लोग चाय पीने लगते हैं। जब पेट्रोल का प्राइस बढ़ जाए तो गाड़ियों की डिमांड गिर जाती है। और जब जेरी के आंसर्स निकलते हैं तो तानिया की शर्ट उतरती है। I want your shirt, I want your shirt, I want your shirt. Whoa, whoa, whoa. Next question. मल्टीपल चॉइस है तो ध्यान से सुनना। Okay. मैं तुम्हारे साथ ये गेम इसलिए खेल रही हूँ क्योंकि ऑप्शन ए, मुझे बहुत गर्मी लग रही है। ऑप्शन बी, ये रिवीजन करने का बेस्ट तरीका है। या ऑप्शन सी, तुमने अभी तक अपनी गर्लफ्रेंड को किस नहीं किया है। एसी चालू है तो गर्मी तो लग नहीं सकती। तुम मेरी गर्लफ्रेंड नहीं हो। ऑप्शन बी, ये रिवीजन करने का बेस्ट तरीका। ऑप्शन बी। थैंक गॉड मैंने इसके नीचे कुछ नहीं पहना था। नहीं, ऑप्शन ए, सी, ऑप्शन सी।
A couple in Derby are campaigning to get more support for children and adults with autism. Nigel and Natasha Jovanovic have a 7-year-old son who is autistic. हेलो हो गया यार गुड न्यूज मौसी बन गई तुम लड़का या लड़की? लड़की छोटी सी लड़की और लड़की का बाप भी यही है आपको पूछ रहा है ए हेलो हमें भी खिला दो हमने पैदा किए तू कहाँ है डॉक्टर साहब कैसे हैं बता ना कहाँ है कैसे हैं शर्मा जी वो पागल खाने में है। क्या पागलों के डॉक्टर के सामने पागलों वाली हरकतें करेगा तो उसे पागल ही समझेंगे ना। रख लिया उन्होंने उसे वहीं पे। क्या बोल रही हो यार हमको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तुम कहाँ हो कहाँ बे मैं लंदन में हूँ। ये भाई लंदन में तो हो पर ठीक हो आर यू ओके पता नहीं यार सोच रही हूँ कानपुर चली जाऊँ। In the event of a sudden fall in cabin pressure, oxygen masks will automatically drop from the unit. ये लो जाओ एक यहाँ के सबको दे देंगे ना। आओ आओ। हेलो हाँ, हाँ, कौन? तनु बोल रही हूँ। भाभी नमस्ते। आप तो लंदन आके भूल ही गई हमें। एक मिनट भाभी हाँ वो नेटवर्क नहीं है ना यहाँ पे। एक मिनट भाभी आज पता देवियों का दिन है और तो क्या असली देवी का फोन आ गया। पप्पी जी हाँ हाँ बोलिए। वो मनु पागल खाने में है तो उसे निकलवा लीजिए। नहीं क्या हुआ? नहीं कुछ नहीं। सेंट बेनेडिक्ट मेंटल असाइलम फॉर मेंटल इलनेस इन ट्विकेनहैम। क्या तुके नाम कहा ना तुके? वो मैं आपको मैसेज कर देती हूँ लेकिन जल्दी चाहिएगा। 2-3 दिन हो गए हैं और उनके पास उनका फोन क्रेडिट कार्ड कुछ भी नहीं है। भगवान शर्मा परिवार की इकलौती संतान पागल खाने में। जितना हो सके उतना जल्दी निकलवा लेना। भाभी का फोन था ना? क्या हुआ तुमको? अरे बोल ना पप्पी मनु भैया क्या हुआ मनु को क्या हुआ मनु भैया को? पागल खाने में। पहले हम बात किए। इधर लाओ बैग। शादी की तुमने दीपक? हाँ एक बेटी भी है 5 साल की। तुम्हारे बाद बहुत वक्त तक तो कोई पसंद ही नहीं आई। फिर बाबूजी गुजर गए, बड़े भाई ने भी हाथ खींच लिया। पैसे ही नहीं थे तो कॉलेज भी छूट गया। घर संभालने के लिए कोई तो चाहिए था ना। मेरी याद आती है? हाँ मतलब ऐसे नहीं, कभी कभी। कब? कब? अरे दीदी हम आरती की थाली लेकर आते हैं। संभाल के। दीपक ये बच्चे के लिए रख लो। शर्मिंदा मत करो तनुजा, रख लो। तुमसे पैसे लूंगा। बहुत अच्छे दिन थे यार वो। वक्त और उम्र ने सब बर्बाद कर दिया। हाँ बता रहे हैं। देखो तो अरे भीतर चलना जल्दी। बहुत अच्छा लगा तुमसे मिलकर दीपक। कितनी जुटी हो गई है ना। मिलते हैं। चाचा जी। बेटा कैसी हो? नमस्ते अंकल। हाँ ठीक है। तो क्या खाएंगे? जल्दी लेकर आ रहे हैं। हम आते हैं। बेटा कौन था ये दोस्त था मेरा। दोस्त? हाँ। रिक्शा वाला दोस्त होता है? कैसी हो बेटा? तो कर लेने दो पहले। रिक्शा वाला तुम्हारा दोस्त है? रिक्शा वाला दोस्त होता है? चुप रहो बेटे। अचानक कैसे आ गई? सब ठीक तो है ना? हाँ सब फर्स्ट क्लास। मन्नू कैसा है बेटा? वो पागल खाने में है। क्या? हेलो बुआ, हमने आपके लिए बहुत अच्छा डांस सीखा है। अच्छा, कटरीना भी शेर हो
इतनी दूर से अचानक कैसे चली आई? हम जाएंगे। हाँ, चलो चलो चलो। अरे तुम चाचा, अंदर जाओ। ये कौन है? चिंटू रामपुर का रहने वाला है। यहाँ क्या कर रहा है? तुम्हारी शादी के बाद तुम्हारा वाला कमरा भैया ने इसको किराए पे दे दिया। अब पिछले 6 महीने से बिना किराया दिए कब्जा किए रह रहा। लॉ कर रहा है यूनिवर्सिटी से। निकलने को बोलो तो कोर्ट की धमकी देता। मैंने तो कहा कि इसका ऊपर जाने का रास्ता ही बंद करता। मगर ये चिरकुट सीढ़ी लगा के चढ़ जाता है। बहुत बारीक लौंडा है। लेकिन बेटा तुम चक्कर में मत पड़ो, भीतर चलो, चाय वाय पियो चल के। चलो। ओ बेटा, रामपुर वाले 3 दिन में कमरा खाली चाहिए, वरना तुम्हारा कॉट यही बाहर बिराना रोड पे लगवा देंगे। हसरते लखनऊ बसरते कानपुर। दीदी ध्यान तो सुनिएगा, अच्छा लगे तो दाद दीजिएगा। हसरते लखनऊ बसरते कानपुर, सुरमई है बरेली और कातिलाना है रामपुर। अब ऐसे तो नहीं जा रहा, कोटी लगवा लीजिए। बारीक नहीं, रेजर बारीक लौंडा है ये। तो इसके मुंह लग रही है। नीतू जरा दाल देख ले। ये देखो भौजी, तुम हो सारा पनीर निकाल कर चट कर गई हो। लखनवी पनीर माँ, अब सिर्फ लखनऊ ही बच गया। अरे बाबूजी, पनीर तो वही चट कर गई। दूसरी बात बता देंगे तो यहाँ बैठ नहीं पाओगे तुम। अरे चुप रहो। अरे भौजी थोड़ा चाय वाय बना लो। अरे तो जाओ, लेट हो ना। हमको भी वीडियो नहीं देखने दे रहे हो, अपना भी नहीं देख रहे हो। बात बढ़ा रहे हो सब लोग। Look at that. It's nice. Have you been there? Yeah? एक मिनट। Oh, look at अरे वेट। it's a London हेलो, Eye. हाँ पप्पी जी, पहुँच गए लंदन? निकाला भैया को पागल खाने से? अरे भाभी, वो 60,000 की टिकट थी तो डायरेक्ट पागल खाने जाना ठीक नहीं लगा, तो सोचा थोड़ा लंदन घूम लेते हैं। तो अभी हम सोचे थेम्स के ऊपर है। तुम पागल हो गए हो? समझते हो पागल खाने का मतलब? चुप हो जा भगवान। हैं? पागल खाने का मतलब समझते हो? हाँ भाभी। हाँ तो निकालो उनको, और उनके निकलते ही मुझे मैसेज करो। अच्छा जी। Look at that. आज से पहले आपके बारे में बस सुना ही था, देखा पहली बार। जानती हैं तनु जी, आप इस मोहल्ले की बैटमैन हैं, जिसके बस किस्से सुनाई देते हैं। सुना है आपकी शादी में 2 बारातें आई थी, गोली वोली चल गई थी। हाय कितनी उदास आंखें, कहां से लगवाई? चाय लेंगी दीदी? दीदी बोलते ही हो कि मानते भी हो? का क्वार्टर भी है मेरे पास। क्या फरीन यार, तूने खुशी को टिकट लेने क्यों भेज दिया?
क्यों? अरे इतनी अनलकी है ना वो, देखना आज टिकट मिलेगी ही नहीं। तो कितनी सुपरस्टिशियस है। ऑनेस्टली गाइस, मैं ये लक और बैड लक में बिल्कुल बिलीव नहीं करती। तूने अभी अभी हमारा ग्रुप ज्वाइन किया है। मैं प्रूव कर सकती हूँ कि खुशी कितनी अनलकी है। ये देख, ये 2 सॉल्ट बॉटल्स है। ओके। इसका टॉप क्लोज्ड है। ये मैंने यहाँ पे रखा। इसका टॉप ओपन है, ये मैंने यहाँ पे रखा। तू देख लेना, खुशी यही बॉटल उठाएगी। नॉट पॉसिबल। डोंट बिलीव इट। काउंटर पे पहुंचते हाउसफुल हो गया। बहुत भूख लगी। सूप दे। Excuse me, can you pass me the salt, please? Yeah, sure. टफर सॉल्ट देना। खुशी। इस हालत में कोई ऑफिस आता है? रोज लेट आती है, रोज। सर रोज अंधेरी से चर्च गेट आना पड़ता है। यू नो द ट्रैफिक सर। अरे मैं क्यों बाहर आया? सॉरी सर। ಹಂಗ್ಯಾ ಅವಳೆಲ್ಲಿದ್ದಾಳೆ? ಆ ಹುಡುಗಿನ ಕರ್ಕೊಂಡ್ ಬಚ್ಚೋದಕ್ಕೆ? ಅಲ್ಲಪ್ಪ, ಮತ್ತೆ ರಾಜು ಎಲ್ಲಿದ್ದಾನೆ? ರಾಜು, ಅವನ ನಂಬರ್ ಕೊಡು ರಾಜಂದು. ಒಂದು ನಿಮಿಷ. ಪೆನ್ನೆಲ್ಲಿ? ಒಂದು ನಿಮಿಷ. ಹಲೋ. नो टेंशन, अंदर खाली है। चल। हो खुशी ट्रायल रूम कहाँ है? Who's that? सॉरी। अंडरवेयर बनाने वाले को गोली मार देनी चाहिए। You are very very lucky. Congratulations, मैम। आप हमारी स्टोर की 50,000 कस्टमर हैं। आपको हमारी तरफ से 50,000 रुपीस का गिफ्ट वाउचर मिलेगा। एक बात बताइए मैम, आज आपने किसके दर्शन किए थे? खुशी खुशी हेलमेट। अरे पेट्रोल ने भी साथ छोड़ दिया। कहने लगे रोज बनाया करो। अरे सुन, कल का सीरियल देखा तूने? हाँ, स्मृति ने अपनी सास को जला दिया है। कितनी सुंदर लड़की आपकी, वाह वाह वाह। बिल्कुल अपने पापा पर गई है। अभी छोड़िए ना बहन जी, ये अपने पापा पे कैसे गई होगी? सभी माँ बाप ऐसे ही कहते हैं। वो देखिए, इसके पापा आ रहे हैं।
भाई साहब वॉशरूम का है। उस तरफ। पैंट उतारते ही सामने आ जाती है। लगता है फैन फॉलोइंग बढ़ गई है। कड़ी नहीं थी इसलिए तुझे वहां खड़ा किया था। आई एम एक्सट्रीमली अपोलोजेटिक फॉर माई हरकत। आज फिर लेट हो गई। भगवान इस बुलडॉग से बचा लेना। अरे खुशी, क्या हुआ? मतलब तूने उस आदमी को कपड़े के बिना देखा और तेरा लक चेंज हो गया? हाँ, 100%। अनबिलीवेबल। और उसके बाद बॉस ने तुझे अंधेरी ब्रांच का HR हेड बना दिया। हाँ, पार्टी कब दे रही है? अरे दे देगी ना। वो है कौन? उसका नाम क्या है? मुझे भी उसे वैसे ही देखना है। मुझे भी देखना है। अरे Even I don't know.